نستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وحبيبنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليمًا كثيرًا كثيرًا. أما بعد، فيقول النبي صلى الله عليه وسلم كما أخرجه الإمام مسلم من حديث أبي هريرة رضي الله عنه: للصائم فرحتان، فرحة حين يفطر وفرحة حين يلقى ربه، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. حضرات سامعین کرام، رمضان المبارک کا عظیم الشان اور بابرکت مہینہ چل رہا ہے، اور اس مہینے کا بھی سب سے بابرکت اور فضیلت والا عشرہ یعنی آخری عشرہ چل رہا ہے. اللہ تعالی ہم سب کو رمضان کی رحمتوں سے، برکتوں سے، نعمتوں سے مالا مال فرمائے، اور اللہ تعالی ہم سب کو اپنے ان مخصوص اور نیک بندوں میں شامل فرمائے جن کے اوپر اللہ تعالی اپنے انعامات اور نوازشات کی اس مہینے میں بارشیں کرتے ہیں، اور اللہ تعالی ہم سب کو محرومین میں شامل نہ فرما. کیونکہ ایک موقع پر حضرت جبریل امین علیہ السلام نے بدعا دی کہ ہلاکت ہو اس شخص کے لیے جس نے رمضان کو پایا مگر اس کی مغفرت نہیں ہوئی. اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے منبر پر چڑھتے ہوئے جبریل امین کی اس دعا پر آمین کہا. اولاً تو جبریل امین کی بدعا ہی کیا کم تھی، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی آمین نے گویا کہ اس پر مہر لگا دی. لہذا ہم سب اللہ تعالیٰ سے دعا گو ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں محرومین میں شامل نہ فرما، اور اپنے ان نیک اور مخصوص بندوں میں ہمیں شامل فرما جن پر اللہ تعالیٰ خصوصی انعامات فرماتے ہیں. میں نے آپ حضرات کے سامنے ایک حدیث پڑھی ہے جس میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں: للصائم فرحتان، روزے دار کے لیے دو خوشیاں ہیں. ایک خوشی تو ایسی ہے جس کا تعلق دنیا سے ہے، اور دوسری خوشی ایسی ہے جس کا تعلق آخرت سے ہے. پہلی خوشی کے بارے میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں: فرحت حین یفطر. اس کے علماء نے دو مطلب بیان کیے ہیں. ایک خوشی تو اس وقت ہوتی ہے کہ جب بندہ افطار کرتا ہے. پہلا قول یہ ہے کہ جب روزانہ روزے کے اختتام پر مغرب کے وقت افطار کیا جاتا ہے، تو چونکہ پورے دن سے کچھ کھایا پیا نہیں ہے، لہذا جب افطار میں بندے کے سامنے اللہ کی نعمتیں ہوتی ہیں تو وہ فرحت اور لذت اور خوشی کے ساتھ ان نعمتوں کو کھاتا ہے. ایک قول تو یہ ہے، اور دوسرا قول یہ ہے کہ حین یفطر کا مطلب یہ ہے کہ جب رمضان کے سارے روزے بندے رکھ لیتا ہے، اور پھر رمضان کے اختتام کے بعد عید کا دن آتا ہے، تو عید کا دن جو ہے یہ ایک خوشی کا دن ہے. اس موقع پر بندے کو جو خوشی ہوتی ہے وہ خوشی مراد ہے. بہرحال چاہے روزانہ افطار کے وقت کی خوشی ہو یا عید کے دن کی خوشی ہو، اس خوشی کا تعلق تو ہے دنیا سے.
और दूसरी खुशी जो रोजेदार को हासिल होगी वो आखिरत में होगी। हीन यल्का रब्बहू, जिस वक्त ये रोजेदार अपने रब से मुलाकात करेगा, क्योंकि जब वो देखेगा कि उसके रोजों की वजह से अल्लाह ताला कितना खुश है और अल्लाह ताला अपने उस बंदे से कितना राजी है और कितना अजीम शान अजर व सवाब अल्लाह ताला रोजे पर अता फरमा रहे हैं, तो ये सब देखकर उसको खुशी होगी जब वो अपने रब से मुलाकात करेगा। आज चूंकि रमजानुल मुबारक की 25 तारीख है और इसके बाद जो जुमा आएगा वो शव्वाल के महीने में आएगा, लिहाजा हमारे रमजान के प्रोग्राम की ये आखिरी नशिस्त थी। इस मौके पर चंद बातें मैं सदकतुल फितर के मुतालिक अर्ज करना चाहता हूँ। इन अय्याम की मखसूस इबादतों में से एक बहुत अजीम उशान इबादत सदकतुल फितर है। सदकतुल फितर, जिसको जकातुल फितर भी कहा गया है और हम उर्दू में आमतौर पे फितराना कहते हैं, जिस साल रमजान के रोजों की फर्जियत हुई उसी साल अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सदकतुल फितर को अदा करने का हुक्म दिया। हजरत अब्दुल्लाह इब्न अब्बास रजी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं, فرض رسول الله صلى الله عليه وسلم زكاة الفطر طهرة للصائم। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सदकतुल फितर को जरूरी करार दिया है रोजेदार को पाक करने के लिए। मिन اللغو والرفس, लघु बातों से और बेहुदा बातों से। वतुअमतन लिल मसाकीन, और मसाकीन और फुकरा के खाने पीने का इंतजाम करने के लिए। उसके बाद अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मन अद्दाहा कबल सलाती फहिया ज़कातुन मकबूला, जिसने ईद की नमाज से पहले पहले सदकतुल फितर को अदा कर दिया तो उसका ये सदकतुल फितर अदा हो जाएगा और अल्लाह की बारगाह में इंशाअल्लाह कबूल हो जाएगा। और जिसने ये सदकतुल फितर अदा किया ईद की नमाज के बाद, तो फिर ये सदकतुल फितर नहीं माना जाएगा बल्कि आम सदकात में से एक सदका इसको शुमार किया जाएगा, जो 12 महीने किसी वक्त भी इंसान करता है और उस पर जो अजर व सवाब अल्लाह ताला देते हैं वो अजर व सवाब मिल जाएगा। सदकतुल फितर का क्या मकसद है? दो मकसद तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसी हदीस में बयान कर दिए। नंबर एक, तुहरतन लिस्साइम, क्योंकि बहुत से रोजेदार ऐसे होते हैं जो रोजे तो रख लेते हैं लेकिन रोजों के आदाब की वो रियायत नहीं कर पाते। बहुत से लायानी काम, लायानी बातें वो रोजे की हालत में करते हैं, इसी तरह बहुत सी बेहुदा बातें वो रोजे की हालत में करते हैं जो रोजों के आदाब के खिलाफ हैं, रोजे के मिजाज के खिलाफ हैं, रोजे की शान के खिलाफ हैं। तो अब इन आदाब की खिलाफ वर्जी की वजह से रोजों में कमी आ जाती है, रोजों के अंदर नुकसान पैदा हो जाता है। तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सदकतुल फितर को लाजिम करार दिया ताकि जब सदकतुल फितर बंदा अदा करे तो उसके रोज़ों में जो ये कमी आई है इसका तदारुक हो जाए और उसके बंदे के रोज़ों में जो नुकसान हो गया है उस नुकसान की तलाफी हो जाए। इसीलिए वकील बिन जर्राह रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया कि सदकतुल फितर रोजों के लिए ऐसा है जैसा कि सजदे सहव नमाज के लिए।
कि नमाज में कोई कमी हो जाती है, कोताही हो जाती है, कोई नुकसान पैदा हो जाता है, तो सजदे सहू के जरिए उस नुकसान की तलाफी और उस कमी कोताही का तदारुक हो जाता है। इसी तरह बंदों से रमजान की शान के खिलाफ, रोजे की शान के खिलाफ जो बहुत से लायानी काम हो जाते हैं, बेहुदा बातें हो जाती हैं, जब रमजान के आखिर में वो सदकतुल फितर अदा करता है तो अल्लाह पाक इसकी बरकत से उन तमाम रोजों की कमी कोताहियों को दूर फरमा देते हैं। और दूसरा मकसद ये बयान फरमाया, वह तुअमतन लिल मसाकीन, कि जब मालदार इस उम्मत के सदकतुल फितर अदा करेंगे तो उम्मत के जो गुरबा हैं, फुकरा हैं, मसाकीन हैं, तंदस्त हैं, उनको उनके लिए भी खाने पीने का इंतजाम हो जाएगा, वो भूखे नहीं रहेंगे। और एक इसकी हिकमत और एक इसका फायदा शाह वलीउल्लाह रहमतुल्लाह अलैह ने हुज्जतुल्लाहिल बालिगा में बयान फरमाया कि सदकतुल फितर का एक फायदा ईद के दिन मुसलमानों की शानो शौकत का बढ़ाना है। ईद के दिन इस्लाम ये चाहता है कि मुसलमानों की इज्तिमाईयत और मुसलमानों की शानो शौकत ज्यादा से ज्यादा हो, बड़ी से बड़ी तादाद में मुसलमान ईद के दिन ईद की नमाज के लिए निकले। अब अगर सदकतुल फितर अदा नहीं किया जाएगा तो जो उम्मत के मसाकीन हैं, फुकरा हैं, वो ईद की तैयारी ही नहीं कर पाएंगे। और जब उनके पास ईद के नाम पे ना कोई कपड़ा होगा, ना कोई तैयारी होगी, तो वो ईद की नमाज में शिरकत नहीं कर सकेंगे, जिससे मुसलमानों की इज्तिमाईयत को नुकसान पहुंचेगा और मुसलमानों की जो शान और शौकत है वो मुतासिर होगी। और सदकतुल फितर जब सही माना में अदा किया जाएगा तो सारे गरीबों को भी ईद की तैयारी करने का मौका मिल जाएगा, वो भी ईद की तैयारी कर लेंगे और वो भी मुसलमानों के साथ इस ईद की खुशी में शरीक हो जाएंगे, जिससे मुसलमानों की इज्तिमाईयत और शान और शौकत में इजाफा होगा। और एक फायदा सदकतुल फितर का अल्लामा तहतावी रहमतुल्लाह अलैह ने नकल फरमाया कि सदकतुल फितर ये रमजान और रमजान की नियमतों पर अल्लाह का शुक्राना है। बंदा जब सदकतुल फितर अदा करता है तो गोया के अल्लाह की इन नियमतों का वो शुक्रिया अदा करता है, क्योंकि रमजान जो है ये अल्लाह की बहुत बड़ी नियमत है जो अल्लाह ने हमें अता फरमाई है। न जाने कितने हमारे दोस्त, अहबाब, रिश्तेदार, अहले ताल्लुक ऐसे हैं जो पिछले रमजान में हमारे पास और हमारे दरमियान मौजूद थे, लेकिन इस रमजान में वो हमारे दरमियान नहीं है, वो इस रमजान के आने से पहले पहले इस दुनिया से रुखसत हो गए। तो अब वो तमन्ना कर रहे होंगे काश के हमें ये रमजान भी मिल जाता तो हमें अपने नामा आमाल में और अपनी नेकियों में इजाफा करने का मौका मिल जाता, वो हसरत कर रहे होंगे। तो अल्लाह ताला का फजल है, उसका करम है कि अल्लाह ताला ने हमें इस रमजान से महरूम नहीं किया बल्कि ये रमजान हमें अता फरमाया। यही वजह तो है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दो महीना पहले से दुआ करते थे, वो बल्लिगना रमजान, ए अल्लाह रमजान तक हमारी रसाई फरमा दे। और इसी तरह रमजान अता फरमाया और फिर रमजान में बहुत सी इबादतों की तौफीक अता फरमाई, रोजों की, तरावी की, दुआओं की, तिलावत की, सदकात की और बहुत से नए कामों की अल्लाह रब्बुल इज्जत ने हमें तौफीक अता फरमाई। तो इन नियामतों का तशक्कुर है जो बंदा सदकतुल फितर अदा करता है। सदकतुल फितर जो है ये वाजिब और जरूरी है हर उस मुसलमान पर जो साहिब निसाब हो, जो निसाब नामी का मालिक हो, निसाब गैर नामी का मालिक हो।
निसाब गैर नामी का मालिक हो क्या मतलब है कि उसके पास जितना सोना है, चांदी है, कैश है, सामान तिजारत है, इसी तरह ज़रूरत से ज़्यादा इस्तेमाल की चीज़ें हैं, उन सब को मिलाकर अगर 52.5 तोला चांदी की कीमत के बराबर हो जाए, और 52.5 तोला चांदी की कीमत आजकल के जो दोहा का रेट है उसके हिसाब से तकरीबन कम व बेश 1800 रियाल बनती है, तो जिसका सब कुछ मिलाकर तकरीबन 1800 रियाल के बराबर हो जाए, वो निसाब गैर नामी का मालिक बन जाता है और उसके ऊपर सदकतुल फितर वाजिब हो जाता है। अब जाहिर है कि ये इतना मामूली सा निसाब है कि तकरीबन हम सब के ऊपर सदकतुल फितर वाजिब है, जिसके पास इतना भी नहीं होगा जाहिर है कि फिर वो सदका देने वाला नहीं है, वो तो फिर सदकतुल फितर लेने वाला है, और इंसान अपनी तरफ से भी अदा करे और अपने बच्चों की तरफ से भी अदा करे। बच्चे अगर बड़े हो गए हैं और खुद खाते पीते हैं, कमाते हैं, मालदार हैं, फिर तो वो खुद ही अदा करेंगे, लेकिन बच्चे अगर बालिग हैं मगर अभी मालदार नहीं है तो बाप उनकी तरफ से भी अदा करे। नाबालिग बच्चे आम तौर पे उनकी मिल्कियत में कुछ नहीं होता, बाप ही उनकी तरफ से अदा करेगा, लेकिन अगर उनके कोई नाबालिग बच्चा मालदार है, उसकी मिल्कियत में निसाब के बकदर मालियत है, तो उसी के माल में से बाप सदकतुल फितर अदा कर सकता है। बीवी अपना सदकतुल फितर खुद अदा करे, लेकिन अगर शोहर ने बच्चों के साथ अपनी बीवी का भी सदकतुल फितर अदा कर दिया तो बीवी का सदकतुल फितर भी अदा हो जाएगा। सदकतुल फितर की मिकदार क्या है? अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुख्तलिफ अजनास के एतबार से सदकतुल फितर की मुख्तलिफ मिकदार बयान की, जिनमें कोई कम है, कोई ज्यादा है, कोई उससे भी ज्यादा है, लेकिन सदकतुल फितर की जो कम अज कम मिकदार है, जो यहाँ के हुकूमती और रिफाही इदारों ने 2021 के रेट के एतबार से इमसाल ऐलान किया है, वो 15 कतरी रियाल है। लेकिन याद रखिए कि 15 कतरी रियाल का जो ये हुकूमत ने ऐलान किया है, ये सदकतुल फितर की कम से कम मिकदार है। ज्यादा से ज्यादा जितनी अल्लाह ने हमें हैसियत दी है, हम ज्यादा से ज्यादा सदकतुल फितर अदा करने की कोशिश करें। इसी तरह ये सदकतुल फितर कब अदा किया जाएगा? इसका जो आखिरी वक्त है वो ईद की नमाज है। ईद की नमाज से पहले पहले सदकतुल फितर अदा करना है, क्योंकि ईद की नमाज के बाद अगर अदा करेंगे तो वो सदकतुल फितर नहीं माना जाएगा, बल्कि आम सदकात में से एक सदका उसको शुमार किया जाएगा। अब चाहे ईद के दिन आप सुबह अदा कर दें, चाहे ईद की रात में अदा कर दें, और अगर आप फुकरा और मसाकीन की सहूलत के लिए चंद दिन पहले अदा कर दें ताकि उनको ईद की तैयारी करने का मौका मिल जाए, नए कपड़े हासिल करने का, नए कपड़े सिलवाने का, अपने बीवी बच्चों के लिए ईद की तैयारी करने का मौका मिल जाए, तो इस नियत से अगर आप चंद दिन पहले भी अदा करें तो इंशाअल्लाह सदकतुल फितर जो है वो अदा हो जाएगा। ये चंद मसाइल थे जो सदकतुल फितर के मुतालिक अर्ज करने थे। अल्लाह ताला हम सबको सही माना में सदकतुल फितर अदा करने की भी तौफीक अता फरमाए और अपनी बारगाह में उसको कबूल फरमाए। यहाँ मैं एक बहुत ज़रूरी वजाहत करना चाहता हूँ, हमारे मुल्कों में न सिर्फ ये कि आवाम बल्कि बहुत से खवास रमज़ान के आखिरी जुमे को खुसूसी फजीलत देते हैं और रमज़ान के दीगर जुमों पर इस आखिरी जुमे को फोकियत देते हैं और अपनी तरफ से इसका एक नाम भी गढ़ लिया है, जुमातुल वदा। लोग तो जुमतुल विदा कहते हैं, लेकिन अरबी जबान में विदा कोई लफ्ज नहीं है, वदा है।
वाव के जबर के साथ। तो ये आखिरी जुमे को स्पेशल जुमा करार देना और उसको जुमतुल वदा कहना, इसका कुरान हदीस सीरत से कोई ताल्लुक नहीं। और इस जुमे का इतना एहतिमाम होता है कि इसके लिए नए जोड़े सिलवाए जाते हैं, बड़ों के भी नए सूट सिलते हैं, बच्चों के भी नए सूट सिलते हैं कि ये जुमतुल वदा का सूट है, ये जुमतुल वदा का जोड़ा है। गोया के जहनों में ये बैठा हुआ है कि ये मिनी ईद है, बड़ी ईद से पहले ये एक छोटी ईद है। हालांकि ये सब बातें ऐसी हैं जिसका दीन से, शरीयत से, सुन्नत से, सीरत से कोई ताल्लुक नहीं है। और इसी तरह बहुत से हमारे दोस्त अहबाब रमजान के आखिर में सोशल मीडिया वगैरह पर पोस्ट शेयर करते हैं, अलवदा अलवदा माह रमजान अलवदा, यानी गोया के रमजान को रुख्सत कर रहे हैं। हालांकि जिस फिक्र और जिस सोच की बुनियाद पर यह किया जा रहा है वो सोच सही नहीं है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रमजान का इस्तकबाल तो किया है, 2 महीना पहले से रमजान का इंतजार होता था और पूरे शाबान रमजान की तैयारी होती थी, किसी मेहमान के आने से पहले जो तैयारी की जाती है उसी का नाम इस्तकबाल है। लेकिन अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रमजान को रुख्सत किया हो ऐसा कोई अमल कम अज कम मेरे इल्म में नहीं है। रमजान को वेलकम तो करना है लेकिन रमजान को सी ऑफ करना ये सीरत से और सुन्नत से साबित नहीं है। और ये असल में शैतान जो है ये दिल में ये बात डालता है कि देखो ये जो एक इबादत की बहार आई हुई है, हर एक अल्लाह की तरफ मुतवज्जे है और ख़ास तौर पे अखीर अशरे में और उन ताक रातों में जिनमें शबे कदर का इम्कान होता है, एक आम फिजा बनी हुई है इताद की, इबादत की, तिलावत की, दुआओं की, क़ियामुल्लैल की। तो याद रखो बस ये सब रमजान से जुड़ी हुई चीजें हैं, रमजान अब रुख्सत हो रहा है लिहाजा अब ये सब चीजें भी खत्म हो जानी चाहिए। गुनाहों से बचने का जो इतना एहतमाम किया जा रहा है ये सब रमजान की खसूसियत है, रमजान खत्म लिहाजा ये सब चीजें भी खत्म। तो शैतान दिल में ये तसव्वुर कायम करता है कि देखो अब रमजान खत्म हो रहा है लिहाजा अब शव्वाल के आते ही हमारी जिंदगी उसी डिगर पे आ जानी चाहिए जिस पर रमजान से पहले थी, कि जिस तरह गुनाहों से बचने का कोई एहतमाम नहीं था, इबादत का कोई एहतमाम और शौक नहीं था, अल्लाह ताला से मांगने की कोई पाबंदी नहीं थी, एहतमाम नहीं था, अब इसी तरह उसी पिछली जिंदगी पर हमें दोबारा आना है। हालांकि हमें इस मौके पर ये सोचना चाहिए और ये इरादा करना चाहिए और ये अज़्म मुसम्मम करना चाहिए और ये नीयत करनी चाहिए कि इंशाअल्लाह हम पूरे साल को रमज़ान बनाएंगे। रमज़ान में हमने गुनाहों को छोड़ने का एहतमाम किया, इसी तरह पूरे साल गुनाहों को छोड़ेंगे। और जिस तरह रमज़ान में हमने जमात की नमाजों का एहतमाम किया, पूरे साल हम जमात की नमाजों का एहतमाम करेंगे। जिस तरह रमज़ान में हमने तिलावत के लिए वक्त निकाला और अल्लाह ताला से मांगने के लिए वक्त निकाला, इस तरह हम पूरे साल एहतमाम करेंगे। हमें तो ये नियत करनी चाहिए। और शैतान दिल में ये बिठाना चाहता है कि देखो रमज़ान रमज़ान की ये सारी बातें थी, ये सारी बहार रमजान की थी, रमजान खत्म लिहाजा ये सब खत्म, रमजान को रुख्सत करो और इन सब अपनी नेक कामों को भी रुख्सत कर दो। याद रखिए रमजान खत्म हो जाएगा मगर मस्जिदें खुली रहेंगी, रमजान खत्म हो जाएगा मगर कुरान के मसाहिफ हमारे दरमियान मौजूद रहेंगे, रमजान खत्म हो जाएगा मगर दुआओं पर जो अल्लाह का मकबूलियत का वादा है, उदउनी अस्तजिब लकुम, अल्लाह का ये वादा बाकी रहेगा।
हम रमजान में जिस अल्लाह के लिए इबादत करते थे, वो अल्लाह जिस तरह रमजान में है, इस तरह रमजान के बाद भी वो मौजूद है और बाकी है, बल्कि हमेशा हमेशा रहने वाली जात। लिहाजा हम सबको चाहिए कि हम रमजानी न बने बल्कि रब्बानी बने, कि रमजान आएगा तो गुनाहों से बचेंगे, रमजान आएगा तो इबादत का एहतमाम करेंगे। इसका मतलब हमने रमजान के लिए सब कुछ किया, हालांकि हकीकत यह है कि हमने अल्लाह के लिए किया। और अल्लाह ताला जिस तरह रमजान में है, इस तरह रमजान के बाद भी है। लिहाजा हम सब लोग ये नियत करें और ये इरादा करें कि इंशाअल्लाह पूरे साल को हम रमजान बनाएंगे। अल्लाह ताला हम सबको कहने सुनने से ज्यादा अमल करने की तौफीक अता फरमाए। व आखिर दावाना अन अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। अल्लाह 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 अल्लाह